Wow, just awesome. That's Indian Premium League. What a match. Nicholas Puran, Marcus Stoinis, KGF, Kohli, Glenn Pap. Match number 15. Pap versus KL, कोहली वर्सेस गंभीर. टॉस जीता केएल राहुल ने और आंख बंद करके गेंदबाजी का फैसला. फिर था केजीएफ सोनी, केजीएफ स्ट्रॉन्ग. कोहली का 61 रन, ग्लेन का 59 रन, कप्तान फैफ का नाबाद 79 रन और डीके की 1 रन की बदौलत बेंगलोर ने बनाया 212 रन. टारगेट था 213 का. बेंगलोर की चिन्नस्वामी में बड़ी रंचेस होती है. लखनऊ ने पहली ओवर में विकेट गंवा देती है आइल मेयर्स की. फिर 9 साल बाद आईपीएल में वापसी कर रहे ड्वेन पार्लेन ने पहली ओवर में 2 विकेट चटकाकर लखनऊ को बैकफुट में धकेला था. फिर मार्कस स्टोइनिस ने 30 गेंदों में 65 रन बनाकर लखनऊ को संवारा. फिर स्टोइनिस एंड केएल दोनों आउट हो गए. तब मैच में रोमांच आया. निकोलस पूरन की तूफान आया था. 15 गेंदों में 50 रन आईपीएल इतिहास की सेकंड फास्टेस्ट 50 थी. 19 गेंदों में 62 रन बनाया और आयुष बदोनी ने मैच जीता ही दिया था. लगभग 7 रन चाहिए थे और 6 मार दिया था, पर उसी गेंद पर हिट विकेट हो गया और 6 रन नहीं मिला और मैच में रोमांच आया. 6 गेंदों में 5 रन से एक गेंद में 1 रन तक आया था मैच. लखनऊ 9 विकेट गंवा चुकी थी. हर्षल पैटेल ने मैन कटिंग करने का मौका लिया पर मिस हो गया. अगली ही गेंद जो आखिरी गेंद थी उस पर मिस करवा दिया था, लेकिन डीके ने गेंद पकड़ नहीं पाया और बाई का 1 रन लेकर लखनऊ सुपर जायंट्स ने मैच जीत लिया. ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए.